चलो अभी भी डर लग रहा है हैं? अभी भी डर लग रहा है। अब लास्ट है वहाँ पे, हिलेगा नहीं। डर लग रहा है, कस के डर लग रहा है। कस के डर लग रहा है। यही है, गिलास भी दिख रहा है, देखिए कि दिख रहा है, पौधा में दिख रहा है, हाँ दिख रहा है। यही है क्लास बीज से आप लोग। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। आज जा रहे हैं राजगीर से, मतलब जो भी घूमने वाला है, ग्लास ब्रिज, गोंड और सब भी घूमने वाला जगह है, बोटिंग वोटिंग करने वाला है। निकल रहे हैं कहीं, अभी निकल रहे हैं सुबह का भी 4:30 हो रहा है, 4:27 हो रहा है। सुबह नहीं निकलेंगे तो टिकट लिमिट रहता है, 800 टिकटें मिल रहता है उसका। अभी तक लाइन लग गया होगा। अभी हम घूम फ्रेश हो, नहा धोआ कर रेडी हो गए हैं, अब निकल रहे हैं। ऑटो लेंगे, ऑटो लेने के बाद जाएंगे वहाँ पे, अब वहाँ का देखते हैं। अभी पूरा अंधेरा है, चलते हैं गाइस, आगे देखते हैं। गाड़ी नंबर, जब तक गाड़ी नहीं हटेगा कोई अंदर नहीं जाएंगे। पहले गाड़ी हटाइए आप लोग। 20 नंबर का गाड़ी किसका उठाने? हेलो गाइस, अब एंट्री होने वाला है। मास्क, विदाउट मास्क नो एंट्री। अब हम लोग मास्क पहन लिए हैं लोग, अब एंट्री के लिए रेडी हैं लोग। चलते हैं अंदर तो देखते हैं। चलो गाइस, एंट्री हो गया है। खुशी की बात है, आपका भाई फर्स्ट नंबर पर था और एंट्री करके अंदर जा रहे हैं लोग। इस लाइन से जाते हैं लोग, टिकट काउंटर वहाँ पे है। ये है जेंट्स का लाइन यहाँ का, ये रहा टिकट काउंटर। यहाँ पे जाएंगे इससे अब टिकट काउंटर पे जाएंगे, टिकट लेंगे लोग, उसके बाद से देखते हैं लोग आगे। टिकट काउंटर पे आ गए हैं लोग, खुलेगा 8 ही बजे, 8 ही बजे टिकट मिलेगा हम लोग को। देखते हैं, बस सही तो है। टिकट ले रहे हैं 50 रुपये। भैया फाइनली गाइस टिकट मिल गया, ये वाला टिकट है। टिकट मेरा फर्स्ट टिकट मिल गया। अब जानबे करते हैं टिकट के लिए भी पॉलिटिक्स है, बिहार में बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स है। अब पीछे का व्यू देख लीजिए आप, ये आपका रहा पीछे का व्यू, पूरा पहाड़ ही पहाड़। यहाँ से ये सब है, यहाँ पे सब टूरिज्म लोग है, लोग यहाँ पे ये सब है। और चलते हैं आगे तो देखते हैं गाइस। यहाँ पे एंट्री है, ये सब टिकट चेक करा लिया, अब जा रहे हैं। मैं भी कहीं वेट करने वाला है, वेट करने के बाद देखते हैं बस उस आएगा, वहीं ले जाएगा। मास्क हटा देंगे अभी, जस्ट हटाएंगे। पीछे का ये रहा कुछ, पीछे का भी पहाड़ का। मोबाइल में अच्छा नहीं आ रहा है इसीलिए, बट देखने में बहुत असम देख रहे हैं। ये सब पहाड़ ही पहाड़ है, ये सब पहाड़ ही पहाड़ है। मज़ा तो आ रहा है, आगे देखते हैं क्या होता है। तब तक बने रहिए। आ गया बस खुलेगा, सीट मिल गया है। बस में बैठ गए हैं लोग, मास्क हटाते हैं, मास्क बहुत बोरिंग कर रहा है। मास्क हट गया, बस में फर्स्ट सीट पर बैठे हैं, दिखाता हूँ अभी जस्ट। बस चल रहा है, आगे का सीट मिला है। बस से जा रहे हैं लोग पहाड़ घूमने। बस में बैठ गए हैं, आगे सीट गया है, ये सब जा रहे हैं लोग। फाइनली उतर गए गाइस, टिकट हो गया था। अब सीट का पहला नंबर था, यही बस है। अब आ गए नेचर सफारी। ये सब पहाड़ है, ये सब ऐसे ही सब बना है। चलते हैं अंदर तो देखते हैं। मास्क हटा दिए हैं। यहाँ पर नेचर सफारी का टिकट मिलता है, टिकट ले रहे हैं भैया हैं, गाइड करते हैं। यहाँ पे आगे चल के गाइड करेंगे हम लोग को। और यहाँ पर टिकट मिलता है। सबसे यहाँ बड़ा प्रॉब्लम है खुला नहीं मिल रहा है, समझ रहे हैं। उसी पे भी मतलब, मेरा नाम रिपू कुमार होगा।
सुनिए ना, हाँ बोलिए ना। आप इस घूम के पहले यहीं आ जाइएगा मेरे पास। क्लास ब्रिज घूम कर। हाँ हाँ ठीक है, आएंगे तो और भी चेंज दे दीजिएगा मेरे को। हाँ, ठीक। आइए तो चलिए आओ। हाँ और भी मतलब 500 का चेंज दे दीजिएगा ना कहीं अंदर। हो जाएगा। हाँ चलिए, थैंक यू सर। यहाँ से सबसे बड़ा दिक्कत है चेंज का। आप लोग आएँ तो खुला पैसा लेके आएँ, वरना ऑनलाइन पेमेंट नहीं होता है यहाँ पे। इसीलिए आप चलते हैं घूमने ग्लास ब्रिज। बोले हैं ग्लास ब्रिज से आके पैसा अपना ले लीजिएगा, इसीलिए। तो आगे चलते हैं, देखते हैं लोग क्या होता है। यहाँ पे एंट्री टिकट जो है चेक हो रहा है यहाँ पे। चलिए। हाँ एंट्री टिकट चेक हुआ, आधा फाड़े हैं, आधा रख लिए हैं, आधा दे दिए हैं हमको। अब चल रहे हैं ग्लास ब्रिज साइड अंदर, देखते हैं आगे। ये रास्ता है ग्लास ब्रिज का, ऊपर को है ग्लास ब्रिज के, यहाँ से रास्ता है। ये रहा सस्पेंशन ब्रिज, आगे चल के देखते हैं। ग्लास ब्रिज इधर है। ग्लास ब्रिज जाने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं हम लोग। अंदर गया लोग, उसके बाद आएगा लोग तो जाएंगे लोग। ये रहा पहाड़। टिकट दे दिए हैं, एंट्री हो गया है और हम लोग जा रहे हैं ग्लास ब्रिज। वहाँ से जाना है, यहाँ से चलते हैं फटाक 5 मिनट ही टाइम है और दिखाते हैं। ये रहा ग्लास ब्रिज का ग्लास स्टेयर्स हैं, ग्लास स्टेयर्स हैं। आगे चलते हैं लोग, देखते हैं लोग। फाइनली ग्लास ब्रिज पर आ गए हैं लोग। ये सब फ़ोटो शूट हो रहा है, शूट कर लेते हैं फटाक, देखते हैं लोग। देखिए एक ग्लास ब्रिज का फ़ोटो है, ये और ग्लास ब्रिज है। नीचे देख रहे हैं कितना गहरा है और सब भी है। वहाँ पे पहाड़ है, सब पहाड़ है, सब पहाड़ है, सब दिख रहा है। ये ग्लास ब्रिज है और यहाँ पे भी है। वहाँ से दिख रहे हैं कितना नीचे है, बहुत डर लग रहा है। वहाँ पे है सब झूला वाला, यहाँ से ये सब है। फाइनली वीडियो हो गया है, अब यहाँ का हो गया, सब जा रहे हैं। अब यहाँ से जा देख रहे हैं लोग कितना नीचे है, देख लीजिए कितना नीचे है, देख लीजिए ये सब कितना नीचे। ये सब पहाड़ है, पहाड़ देख रहे हैं लोग, पहाड़ है, पहाड़। बहुत अच्छा नेचर है, बट पूरा ये सब पहाड़ है। देखिए बच्चा डर रहा है। डर लग रहा है, कस के डर लग रहा है। तो डर लग रहा है, देखिए। कस के डर लग रहा है। और डरने का हाँ हाइट है, बट पूरा हाइट कस के नीचे देख रहे हैं कितना हाइट है। हाँ बहुत हाइट है, हाइट बहुत है इसका। हाँ थोड़ा फर्स्ट है ना, इसीलिए डर लग रहा है। आते जाते आदमी रहेगा तो डर नहीं लगेगा, बट हो गया। सब किसी को डर लग रहा है ग्लास ब्रिज पर, हमको तो ना लग रहा है, बट हमको भी लग रहा था यार। हो गया। ये सब व्यू है, पहाड़ वहाड़ है, सब सीन है। हम तो ऐसे ही घूमा कर रहे हैं पहाड़ों वहाड़ों में। अब जा रहे हैं लोग। बाय बाय पहाड़, बाय बाय राजगीर, सॉरी राजगीर, बाय बाय ग्लास ब्रिज। जा रहे हैं लोग यहाँ से, अब ग्लास ब्रिज से जा रहे हैं लोग हम लोग अब यहाँ से। सच में यार बहुत औसम है, मज़ा आ गया। यहाँ से जाने का मन नहीं कर रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये सब है, जा रहे हैं लोग। तो अब चलते हैं। ये फटाक एग्जिट यहाँ से है। हाँ एग्जिट यहाँ से है, यहाँ से फाइनल हम लोग कर लिए एग्जिट। हो गए, रुकिए 1 मिनट। एग्जिट हो गया, एग्जिट हो गया लोग हम लोग। अब जा रहे हैं आगे, देखते हैं लोग। एक ग्लास ब्रिज जाने के लिए भीड़ है सब, ये सब। हम मेरा टिकट फर्स्ट में था तो हम पहले जाकर ही घूम के चले आए। हो गया, अब चल रहे हैं आगे, देखते हैं लोग। इस कंकड़ पत्थर को, जंगल को पार करते करते जा रहे हैं लोग सस्पेंशन ब्रिज देखने नहीं, घूमने। जाते जाते बहुत मज़ा आ रहा है। हम तो पैसा उसूल के उतरे हैं इसी का, ग्लास ब्रिज का, क्योंकि सब किसी को, हम जब जितना देर थे तब उतना देर में 2 शिफ्ट हुआ, मतलब एक शिफ्ट जाके आ गया, फिर एक शिफ्ट जा रहा था। उसके बाद हम रुके ही थे, आने का मन नहीं कर रहा था, अच्छा नेचर लग रहा था। उसके बाद सब जा रहे हैं लोग सस्पेंशन ब्रिज।
इधर का यही रास्ता है, देख लीजिए कंकड़ पत्थर चलते हैं लोग। यह पहाड़ का नज़ारा और ये रहे हम कुत्ते फानते चलते हैं। सस्पेंशन ब्रिज पे टिकट ना लगा है, कहीं कि बोल रहे थे लोग कि जो ग्लास ब्रिज का टिकट है वो दिखा के अंदर जाइए, तो हम लोग आ गए हैं सस्पेंशन। ये रहा सस्पेंशन ब्रिज, यहाँ से अंदर चलते हैं लोग। अभी तो मज़ा आ रहा है, आगे खतरनाक है, गैप है। अच्छा लग रहा है ब्रो, अच्छा लग रहा है। अरे वाह रे, हिल रहा है रे भाई, वाह हिल रहा है, सस्पेंस कर रहा है। ये है, ये रहा पहाड़ आपका, ये रहा खाई। अभी बाहर है, चलते हैं अंदर तो खाई दिखाते हैं। ये रहा पहाड़ और ये रहे हम सस्पेंशन ब्रिज का। ये पीछे का भी, हाँ ये रहा। चलते हैं लोग, सस्पेंशन ब्रिज पार कर लिए। देखिए वहाँ से लोग आ रहा है, लोग जिसको घूमना है। हिल रहा था, हम भी खूब हिल रहे थे। और बता रहे हैं यहीं है, ग्लास भी दिख रहे हैं, देखिए कि दिख रहा है, पता नहीं दिख रहा, हाँ दिख रहा है। यहीं है ग्लास ब्रिज से आप लोग अंदर जा मतलब वहीं पे घूमे हैं लोग। और वहाँ से ये सब पहाड़ है। रुकिए 1 मिनट, पहाड़ है, ये सब पहाड़ है। उसके बाद से ये सब बनाया है लोग, मतलब बताया है लोग। अच्छा दिख रहा है, मतलब एक झोपड़ी वोपड़ी है यहाँ पे है लोग, ये सब। और ये सब भी है, ये सस्पेंशन ब्रिज है। अब टिकट ले लिए हैं जीप लाइनिंग का। एक जीप लाइनिंग बॉक्स है कि बाइक साइकिल लाइनिंग, टिकट देखना पड़ेगा क्या है उसका, देखते हैं। वो लोग डर रहा है, लोग भी दिखाते हैं। ये लोग डर रहा है, लोग सब लोग डर रहा है थोड़ा। यहाँ पे भी देखिए डर रही है लोग, लड़के सब। हाँ वो लोग डर रही है। हाँ डर रही है लोग। डर लग रहा है, डर लग रहा है। सब डर रहा है लोग यहाँ पे। अच्छा है, ये भी अच्छा है। चलते हैं लोग इनको। हेलो गाइस, सस्पेंशन ब्रिज पर डर लग रहा है इसको। बहुत हम पकड़ के ले जा रहे हैं यहाँ पे। चलो, अभी भी डर लग रहा है, हैं? अभी भी डर लग रहा है। अब लास्ट है वहाँ पे, हिलेगा नहीं। अरे लास्ट है, चलो ना वहाँ पे। धीरे चलो ना वहाँ पे लास्ट। बहुत डर रही है, बहुत डर रही है। हमको तो डर ना लगे, हम तो ऐसे ही घूमे। चलते हैं गाइस, सस्पेंशन ब्रिज को बाय बाय बोल के अब हम लोग जा रहे हैं नया दिशा में। देखते हैं आगे कहाँ जाते हैं लोग, तो वहाँ का आप देखते हैं लोग। वो नेक्स्ट ब्लॉग में देख लीजिएगा। चलिए ठीक है, देखते हैं आगे। तो गाइज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब।